शिवल्लभाधीश की जय श्री गोसाई जी परम दयाल की जय शिवलभ नु श्री सर्वोत्तम जी नु अठ्याम यशपीयूष लहरी प्लावितान्य रस याको भावाशी श्री गोकुलनाथ जी कहत है जो श्री जी कोटि कोटि समुद्रवत रसमय स्वरूप है आप रस अमृत की निधि जब भक्त के हृदय में विराजमान होते है तब भक्त हु कोटि कोटि समुद्र रूप हो जाए है। जैसे मीन समुद्र ते छूटे ते क्षण मात्र में तलफत प्राण तजत है तैसे ही शिमा प्रभु जी की अंगीकृत भक्त यश पीयूष अमृत रस पान किए बिना व्याकुल हो जात है श्री प्रभु जी भक्त के हृदय कमल में सदा विराज के अपने विषय आसक्ति बढ़ावत है यश रूपी अमृत को जो पान करत है ताकि नित्य लीला में प्राप्ति सदा होत है अन्य श्री गोकुलनाथ जी कह रहा है कि भगवत लीला भाव रूपी तरंगन सो अपने सेवकन को आप बाहिर भीतर प्लावित करत है ताते वैष्णव को यह यश रूपी अमृत समुद्र को सदा श्रवण पान गुणगान करनो ताते गोसाई जी जताए यश पीयूष लहरी प्लावित अन्य रस जे आ रस थी जीव अप्लावित थी जाए शिवालम यशो यशोगान रूपी रस थी पची અન્ય કોઈ રસ તેની માટે બાકી રહેતા નથી તો શિવાલવનું એક કીર્તન રોમ રોમ રસ ઝલકે શિવાલવ અને શ્યામદાસજીના વાર્તાજીમાં આ નામ આપણને દેખાઈ રહ્યું છે રોમ રોમ રસ ઝલકે શિવલભ रोम रोम रस जल के शिवल्लव भरे समुद्र अनेकान रस के उर हल के शिवल्लव जे जे जेजारस के अधिकारी भरसम्ेल् के शिवल्लभ रामदास पद महारस चाखन को जियल के शिवल्लभ रोम रोम रस झलके के श्यामा प्रभु जी के सेवक श्यामदास सुतार ताकी वार्ता को भाव भाव सिंधु में सु श्यामदास जी को जन्म भयो जन्म ही रोयो ना ही बहुत हस्तियो इनको वाही समय लमा जी की गोद में खेले है ऐसे श्यामा प्रभु जी को दर्शन होए वे लागियो हवे આવી રહ્યું છે કે શિવ તો રોમ રોમ રસ જલકે અને આપ નિજ સેવકને પણ તે રસથી આપલાવિત કરી દે છે આપ ક્ષણ ક્ષણ કો મંદ હાસ્યપૂર્વક શ્યામદાસજી કી ઓર ચિતવે સો રોમ રોમ રસ સો ભરી જાય સો આપકો અમૃત હાસ્યામૃત અદરામૃત તીનો કોઈ અપાન કરી કે आप मय हो जाए श्यामदास जी आपके दर्शन ताई एक टक वह जाए और जब आपकी पौरी के किवार लगी जाए तब वहाँ ही निराश प्राण की नाई परी जाए फेरी उनके घर के लोग आवे घर ले जावे उनको घर में कहूँ ठीक चित न लगे जीवी रीते मीन दशा से समुद्र माँ बाहर आए अने તડપે છે તેવી રીતે અહીંયા શ્યામદાસજીની પણ તેજ દશા છે સો એસે પરસ્પર આસક્તિ દેખાય એસે આપકો નિત્ય ઉહા જાય બિના ચલે નહીં જો ઘર પધારે સો આપવાકો ક્ષણ ક્ષણ સુમિરન કિયો કરે દેખો શ્યામદાસ કહા કરે હૈ અને આમાંથી ટીકાનું આવી રહ્યું છે કે શ્રી મહાપ્રભુજી ભક્તના હૃદય કમલમાં સદા બિરાજી आसक्ति बढ़ा बेचे एक दिन आप वाके घर पधारे एक दिन आपके घर वह आए रहे हैं केवल आपको रसरूप स्वरूप वाके हृदय में जाए बिराजयो सो बाहिर की आसक्ति अंतर स्वरूप में बह गई वही समय आज्ञा की नहीं जो तेने मेरे चरणारविंद में आसक्ति की नहीं और मैंने तुमको महान फल को दान दियो रामदास पद कमल महारा पदारमल मा रहे है या दान करयो छे सो यह प्रसंग को अनुभव श्री दामोदर दास जी अक्का जी रजियोभा तीनों जनेन को भयो इन को एक भाव को वर्णन है श्री अक्का जी की सहचरी रजो और श्री दामोदर दास जी की सहचरी श्याम दास यश रूपी अमृत को जो पान करत है ताकि नित्य लीला में प्राप्ति हो हवे आवी आ छे फेरी आपने चौथे आश्रम की बिचारी काशी पधार में पधारे उतमें आपको पधार नो और इनमें इतमें इनके प्राण निकस गए आपको स्नेहात्मक स्वरूप श्यामदास जी आपके लीलात्मक स्वरूप में प्राप्त भयव रस है कि जिन्हें जन जे जे जा रस के अधिकारी भरत संभारे न छलके हृदय में रस ने संभारी ने राखी रहा है आ कोई जानी न जाए अने आपने वैष्णव स्व्ञा किनी जो उनको ऐसी ही चाहिए उन बिना हम नहीं, हम बिना वे नहीं, ऐसे प्रशंसा किनी उनको बनायो पट्टा ऊपर श्री महाप्रभु जी बिराजे पट्टा और खड़ाओ श्री गुसाई जी ने न्यारो मंदिर करी के पधराए सो ऐसी ऐसी श्यामदास जी की अनंत वार्ता है लिखवे में आवे नहीं और ताहिते श्री गुसाई जी कहे जो पुष्टि मार्गीय भक्त को आपके यश रूपी अमृत को सदा श्रवण पान गुणगान करनो यश पीयूष लहरी प्लावितास शिवल्लभा की जय